हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा ब्लेज 2 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको ना रीस्टार्ट पे टैप करना है। ठीक है, इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको है ना और क्या करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम नहीं आती है। ठीक है ना, साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको जो अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है ना। और दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है कि कभी आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ठीक है, और आपको ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का अगर साइलेंट मोड एक्टिवेट होगा ना तो उसे आपको अपने फोन से साइलेंट मोड से हटा देना है। ठीक है ना। दोस्तों ये जो मैंने आपको 2-3 सेटिंग्स बताई है ना, अगर इनमें से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना। तो आपको इन सेटिंग्स को बंद रखना है। जब आपको इनका यूज़ करना है तभी आपको इन्हें चालू रखना है, बाकी समय पे आपको इन्हें बंद रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी जो है अपडेट आता है तो हमें कभी-कभी पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे दोबारा टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों एक काम और करना है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसके अंदर आपको जो है सबसे नीचे की साइड सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।